हे गाइस, यदि आपको भी बिल्कुल फ्री में HD वॉलपेपर एंड रिंगटोन्स बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करनी है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन पे देके रखिए, जाके क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने प्ले स्टोर पे एक ऐप दिखाई देगा जिसका नाम है Zedge ऐप। तो यदि आप इसे नीचे स्क्रॉल करते हैं तो स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि इसे 100 मिलियन प्लस लोगों ने इसे डाउनलोड किया है। तो आप भी इसे डाउनलोड कीजिए। मैंने इसे पहले डाउनलोड किया है तो मैं इसे डायरेक्ट ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। इसके पहले आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। तो आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो आपको इसे फर्स्ट ऑप्शन पे वॉलपेपर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ पॉपुलर वॉलपेपर यहाँ पे दिखाई देंगे। यदि आप इसे नीचे स्क्रॉल करते जाइए, स्क्रॉल करने के बाद आपको जो भी पसंद हो उस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक डाउनलोड की बटन दिखेगी, आप इसे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे। सेट वॉलपेपर, यदि आप सेट वॉलपेपर पे क्लिक करते हैं तो ये डायरेक्ट आपके होम पेज पे डाउनलोड एंड सेट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे होम पेज पे ये वॉलपेपर सेट हो गया। यदि आप सेट लॉक स्क्रीन पे क्लिक करते हैं तो ये लॉक स्क्रीन पे सेट हो जाएगा। यदि सेट बोथ पे करते हैं तो ये आपके लॉक स्क्रीन पर और होम पेज पर ये सेट हो जाएगा। एडजस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये क्रॉप करके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और सबसे नीचे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे सेव टू मीडिया फोल्डर पे, तो ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा कैटेगरीज का। कैटेगरीज पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ कैटेगरीज दिखेंगी, ट्रेंडिंग, एनिमल्स, नेचर। आपको जो भी पसंद हो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। तो मुझे यहाँ पे नेचर पसंद आता है तो मैं यहाँ पे नेचर पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने नेचर से रिलेटेड कुछ वॉलपेपर दिखाई देंगे। कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाएंगे डाउनलोड की। आप इसे डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर दीजिए। यदि आपको सेट करना हो तो आप यहाँ पे डायरेक्ट सेट वॉलपेपर पे क्लिक कीजिए। और यहाँ पे आपको डाउनलोड ही करना हो तो आप यहाँ पे सेव टू मीडिया फोल्डर पे क्लिक कीजिए और गैलरी में आपको डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे 3 लाइन पे क्लिक करना है। 3 लाइन पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपको कुछ वही ऑप्शंस नज़र आएंगे। तो आप यहाँ पे रिंगटोन पे क्लिक कर दीजिए। रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ रिंगटोन्स यहाँ पे दिखाई देंगी। आप यहाँ पे स्क्रॉल करते जाइए, आपको जो भी पसंद हो आप यहाँ पे इसे सुन भी सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे आपको एक रिंगटोन यहाँ पर सुना कर दिखाता हूँ। तो आपको जो भी पसंद हो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगी डाउनलोड की। यहाँ पे आप इसे सेट रिंगटोन पे क्लिक करके डायरेक्ट सेट कर सकते हैं। और सबसे आपको नीचे ऑप्शंस दिखाई देगा सेव टू मीडिया फोल्डर का। तो आप इसे क्लिक करके आप यहाँ पे इसे गैलरी में सेव कर सकते हैं। आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शंस दिखाई देगा सर्च बार का। तो मैं इसे सर्च बार पे एक कुछ भी सर्च करता हूँ, जैसे आईफोन सर्च करता हूँ तो मेरे सामने 15,000 से ऊपर वॉलपेपर और 22,000 से ऊपर यहाँ पे रिंगटोन्स मुझे देखने को मिलेंगे। यदि आपको आईफोन से आपको जो भी सर्च करना हो, जैसे मैंने आईफोन सर्च किया है तो अगर यदि आपको वॉलपेपर डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे वॉलपेपर पे क्लिक कीजिए। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आईफोन से रिलेटेड बहुत से वॉलपेपर यहाँ पे मुझे देखने को मिलेंगे। वैसे ही आपको यदि रिंगटोन आईफोन से रिलेटेड रिंगटोन आपको डाउनलोड करनी है, सेट करनी है, तो आप यहाँ पे बैक आ जाइए। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है। रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आईफोन से रिलेटेड बहुत से रिंगटोन यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो कुछ नहीं करना, आपको जो भी पसंद हो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड के बटन पे क्लिक कीजिए। और क्लिक करने के बाद सबसे नीचे वाले ऑप्शन पे जाइए सेव टू मीडिया फोल्डर पे या सेट रिंगटोन पे क्लिक करके आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं।